हाय एवरीवन दोस्तों, आप सभी को एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। दोस्त आप लोग को बतलाना चाहता हूं दोस्त कि कॉमेडी साउंड अगर आप लेना चाहते हैं नो कॉपीराइट तो आप कहां से आप ले सकते हैं। तो दोस्तों पहले आपको कॉमेडी सॉन्ग सुना देता हूं कि किस तरीक़ा से कॉमेडी सॉन्ग है। तो दोस्तों आप सुन सकते हैं, देखिए इस तरीक़ा से, फिर एक इस तरीक़ा से आप सुन सकते हैं। दोस्तों आप लोग को सुना दिए कि कॉमेडी सॉन्ग कैसा लगा आपको। जैसे मनी मेराज कॉमेडी सॉन्ग में अब इस सब देखते होंगे, ज़्यादा इफेक्ट साउंड लगता होगा। तो आप कॉमेडी वीडियो बनाते हैं तो आप कहां से नो कॉपीराइट आप ले सकते हो। तो दोस्तों लेने के लिए आपको स्टेप बाय स्टेप मैं बतलाने वाला हूं। दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना। दोस्तों यूट्यूब से रिलेटेड ही वीडियो बनाता हूँ। तो चलिए मोबाइल का स्क्रीन पर मिलता हूँ। दोस्तों मोबाइल का स्क्रीन पर आ गए हैं। मोबाइल का स्क्रीन पर आने के बाद आपको गूगल ओपन करना है। गूगल ओपन करने के बाद आपको माई स्टोन लिखा हुआ रहेगा, जैसे इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्त आपको कुछ नहीं करना है, माई स्टोन वाला पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही माई स्टोन वाला पर क्लिक करिएगा तो इस तरीक़ा से आप सुन सकते हो। देखिए इस तरीक़ा से भी सुन सकते हो। यहाँ पर इस पर क्लिक करिएगा, हर एक किस्म का यहाँ पर ही म्यूजिक आपको मिलेगा। जैसे आप डाउनलोडिंग कैसे कर सकते हो, तो डाउनलोडिंग करने के लिए यहाँ पर ही नीचे में जो है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करिएगा तो डाउनलोडिंग MP3 मिलेगा। दोस्त यहाँ पर ही डाउनलोडिंग MP3 वाला पे जैसे क्लिक करते हो तो यहाँ पर ही क्लिक जैसे करोगे वहाँ पर ही डाउनलोडिंग हो जाएगा। डाउनलोडिंग होने के बाद जैसे दोस्त आप लोग का एडिटिंग कैसे कर सकते हो, तो एडिटिंग करने के लिए जैसे VN वगैरह या Vmax रखे होंगे तो उसको आपको ओपन कर लेना है। जैसे ही ओपन करते हो तो जैसे इस तरीक़ा से वीडियो आ गया। तो इस तरीक़ा से वीडियो आने के बाद आपको साउंड इफेक्ट कैसे डालना है इसमें, तो आपको ऊपर वाला पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद म्यूजिक आएगा, म्यूजिक वाला पे आपको क्लिक कर देना है। माई म्यूजिक पर क्लिक कर देना है। फिर म्यूजिक लाइब्रेरी आएगा, उस पर क्लिक करके फिर ये जो आप डाउनलोडिंग करके रखे तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर जैसे क्लिक करिएगा तो यहाँ पर देखिए साउंड इफेक्ट आपको बोलेगा, जैसे सुना देते हैं आपको। इस पर जैसे क्लिक करते हो तो यहाँ पर ही देख सकते हो बोलेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।